नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं तिरुपति बालाजी का अभिषेक गाय के दूध से होता है, जो दुनिया का सबसे छोटा 2 से 5 फीट हाईएस्ट नस्ल वाली गाय होती है। इसके दूध में अदर गाय 2.3% फैट होता है, तो इसमें 8.5 फैट होता है। जानते हो कि नॉर्मली गाय से जर्सी गाय ज्यादा दूध भी देती है, 4.5 से 5.5% फैट भी होती है और खाती भी कम है, दूध भी ज्यादा देती है। दुनिया की सबसे ज्यादा 30 से 45 लीटर प्रतिदिन दूध देने वाली गाय होस्टिन गाय, जिसमें 8.8% प्रोटीन होता है और 12.3% फैट होता है। स्पेशली पनीर बनाने में इस गाय का ज्यादातर यूज होता है। 30 जनवरी 2024 में सर्वे के हिसाब से 10% से बढ़ के 30% बढ़ी है। आपके घर में जो दूध यूज होता है उसमें प्रोटीन और फैट कितनी होती है और कौन सी गाय को होती है, कमेंट में आप बताओ।